नाम शिल्पा है। मेरा सर्जेरियन ऑपरेट हुआ था। उसके बाद मेरा जो मिल्क प्रोडक्शन थी वो कम थी, तो मैंने मैम से जो मेडिसिन ली थी उसके बाद मेरी मिल्क प्रोडक्शन जो है काफ़ी इंक्रीज़ हो गई है। सेकेंडली मेरे को खांसी हो गई थी, मैंने मेडिसिन ली थी, लेकिन ऑपरेशन के समय ऑपरेशन के टाइम पे ही मुझे खांसी हो गई थी। मैंने मेडिसिन ली थी लेकिन उससे मुझे आराम नहीं मिला, लेकिन मैम की मेडिसिन लेने के बाद मुझे काफ़ी आराम है, अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आपने कितने 4 दिन ही दवा खाई ना केवल हमारे होम्योपैथिक? हाँ, 4 दिन के लिए। ओके मैम शिल्पा, थैंक यू।